दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं टी वी एस अपाची RTR 180 सीसी बाइक की क्रैंक है। क्रैंक को हमें इसके चैम्बर के अंदर की साइड एडजस्ट करना होगा। तो चलिए क्रैंक को लगाने का तरीका हम आपको बताते हैं। हेलो दोस्तों, मैं रवि प्रजापति आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी क्रैंक शाफ्ट की रोड दी गई है। क्रैंक जब टन का साउंड करने लगती है तो इस कंडीशन में हमें इस रोड को चेंज कराना होता है और इसके दोनों साइड के बैरिंगों को हमें चेंज कराना होगा। ये देखिए, ये इसके ओल्ड बैरिंग है। ओल्ड बैरिंग में चाल होने के कारण बैरिंगों को हमें चेंज कराना होता है। देखिए, दोनों बैरिंगों को न्यू चेंज कराने के बाद इस रोड को हमें चेंज कराना होता है और इसके बाद क्रैंक का जो टन का साउंड है वो सोल्व होगा। तो चलिए क्रैंक को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए, क्रैंक को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होगा। ये देखिए दोस्तों, क्रैंक की जो फिटिंग है वो यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद हल्का ऑयल इसके ऊपर की साइड में डालना होता है। ये देखिए, ऑयल काफ़ी अच्छी तरीके से डल चुका है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होगा। ये देखिए दोस्तों, क्रैंक की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होगा। ये देखिए, ये इसके ऊपर की साइड का चैम्बर दिया गया है। इस चैम्बर को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होता है। चैम्बर को लगाने के लिए ये वाली बोतल हमें इसके अंदर की साइड एडजस्ट करनी होगी और यहाँ पर ऐसे करके चैम्बर की हमें फिटिंग करनी होती है। ये देखिए, हल्का नट इसके ऊपर की साइड हमें लगाना होता है ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। और इसके बाद इसके चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए, काफ़ी अच्छी तरीके से एनाबॉन्ड को हमें लगाना होगा ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। देखिए दोस्तों, एनाबॉन्ड काफ़ी अच्छी तरीके से लग चुकी है। इसके बाद इसके चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, चैम्बर की फिटिंग काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और जो क्रैंक की फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद इसके बोल्टों को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए बोल्टों को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये इसके बोल्ट दिए गए हैं। सभी बोल्टों को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से काफ़ी अच्छी तरीके से फिटिंग करनी होती है। तो चलिए बोल्टों को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, सभी बोल्टों की फिटिंग यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से इसके सभी बोल्टों को हमें काफ़ी अच्छी तरीके से एडजस्ट करना होगा।
ये देखिए सभी बोल्टों की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। दोस्तों जो TVS अपाची RTR 180 सीसी बाइक की क्रैंकशाफ्ट की फिटिंग का वीडियो था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके हमारे चैनल को लाइक से कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही बेल आइकन की घंटी वाला बटन जरूर दबाएं जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।